अंग्रेज चला गया पर अंग्रेजी छा गया। वो हमें गुलाम नौकर बना कर रखा, ये चीज हमारे रग रग में समा गया। हेलो, कैसी हो? हाँ, हम भी अच्छे हैं। क्या है ना, थोड़ा गर्मी लग रहा है। नहीं, अभी ऑफिस से निकले हैं ना, कार में है, एसी खराब हो गया इसलिए गर्मी लग रहा है। वाह, क्या मासूमियत से फेंक रहा है। हाँ, और सब सही चल रहा है। अभी मैं बताता हूँ। कल तो समय नहीं है मेरे पास। कल मुझे पटना टू गोवा जाना है फ्लाइट से। क्या है ना, थोड़ा ऑफिस के काम से जाना है। जा यहाँ से जा। अबे मेरे खेत में तेरा भैंस चल रहा है, पहले जाके उसे निकाल। अरे नहीं, वो है एक, उसी को बोल रहा है। अबे तू जा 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 यहाँ से जा। अरे जान। हेलो, हाँ हेलो। अरे नहीं वो। बे पहले जाके भैंस निकाल, उसके बाद बात करना। किससे फोन पे बात कर रहा है, पहले भैंस निकाल। अरे वो देख, संजीत आ गया। संजीत क्या? अरे इधर देखो, एक चीज दिखाता हूँ। आज जो सर टॉपिक पढ़ाए थे वो कितना अच्छा तरीके से समझा रहा है यूट्यूब पे, एकदम प्रैक्टिकल बता रहा है। अरे यार, बेवजह क्यों दिमाग खर्च कर रहे हो? लाओ तुम्हें एक मस्त फिल्म दिखाते हैं। अरे यार, दुनिया में एक ही तो चीज है जिसे जितना खर्च करो उतना तेज होता है, वो है दिमाग। तब गांव का पढ़ाई तो खत्म हो गया, आगे क्या विचार है? देख भाई, मेरा मन तो कुछ और ही है, लेकिन पापा बोल रहे थे नौकरी के लिए कंपटीशन की तैयारी करूं, और मुझे इंग्लिश तो बिल्कुल नहीं आती है। अरे यार, अब इंग्लिश सीखने का टेंशन छोड़ो। देखो, यह है यू डिक्शनरी ऐप। यहाँ पे कोई भी शब्द बोलो, जैसे तुम्हारा नाम क्या है, और देखो आ गया व्हाट्स योर नेम। सिंपल। अरे वाह, कमाल का ऐप है, अभी डाउनलोड करता हूँ। और तुम क्या कर रहे हो? अरे मैं इधर उधर नहीं, पटना जा रहा हूँ, पटना ITI करने। वहाँ कॉलेज में भी बात हो गई है, पढ़ने जाओ या नहीं जाओ डिग्री मिल जाएगा। और अपना तो मौज है, मौज। देख भाई, मेरा तो टेक्निकल फील्ड में इंटरेस्ट है और मैं अपना फाइनेंशियल हालात समझ रहा हूँ। वैसे मेरे पापा उतना पैसा दे नहीं सकते, पर उन्होंने मुझे एक बहुत बड़ी चीज़ दी है, वो है आज़ादी। उन्होंने कहा कि जो करना है कर ले, तू आज़ाद है। देखते हैं क्या होता है। वैसे समय बहुत टफ चल रहा है और मार्केट में कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। अरे अपना देश ही बेकार है, सरकार ही चौपट है। इस पे सरकार को विचार करना चाहिए, सबको नौकरी देना चाहिए यार। हाँ यार, सही बोल रहे हो तुम। राशन, वृद्धा पेंशन, मुफ्त शिक्षा, घर बनाने के लिए पैसा, यहाँ तक कि शौचालय बनाने के लिए पैसा दे रही है सरकार। अब तो हम युवाओं को उसे बैठाकर खिलाना चाहिए। हम लोग तो उसी के भरोसे पैदा हुए हैं, हम लोगों का कुछ करने का फर्ज बनता नहीं है। हाँ हेलो, कौन? अरे तुम कहाँ हो? अच्छा, कब आए? अभी कहाँ हो? अरे रुको रुको, वहीं पे रुको, मैं अभी आ रहा।
तब और कहो, क्या चल रहा है? हेलो, कहाँ हो? है अभी दोस्त के साथ। अभी आए हुए 10 मिनट नहीं हुआ और चले गए दोस्तों के साथ आवारागर्दी करने। तुम वहाँ भी इसी तरह करते होगे, इसीलिए तो तुम्हारा नौकरी नहीं लग रहा है। बिल्कुल नालायक हो तुम, तुमसे कुछ होने वाला है नहीं। बेवजह मेरा पैसा बर्बाद कर रहे हो। और नौकरी नहीं लगा ना, तुम्हें एक पंचर साइकिल भी दहेज में नहीं मिलेगा। नालायक। बस यही तो है, अब झेला नहीं जा रहा। अच्छा, इन्हें सबसे ज्यादा नफरत किस चीज से है? वही टीवी पे क्रिकेट मैच देखना। एक कॉल लगाओ तो। हाँ हेलो। हेलो अंकल जी, बोलो। आपके लिए एक काम है। बस काम इतना है कि आपको टीवी पे बैठ के क्रिकेट मैच देखना है। इसके लिए आपको सैलरी भी मिलेगा। वैसे आप ये कर सकते हैं? सोच लीजिए। फोन काट दिए। और तुम अपना कहो, तुम क्या कर रहे हो? अरे कॉलेज ने तो अपना काम पूरा कर दिया है, खुद की नौकरी के तलाश में भटक रहा हूँ। 8-10 हजार का नौकरी मिल रहा है। बताओ, इस महंगाई के जमाने में 8-10 हजार से काम चल जाएगा? पढ़ाई तो सिर्फ डिग्री के लिए की है, हाथ में कोई स्किल है नहीं कि अपना कुछ शुरुआत करें। तब आज बहुत खुश लग रहे हो। अरे यार, आज बात ही कुछ ऐसा है। पता है पापा क्या बोल रहे थे? पापा बोल रहे थे, बेटा तुम आजाद हो, जो करना चाहते हो कर लो, उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अरे हाँ, तुम्हारे लिए एक काम है। मेरे अंदर बहुत सारा काम चलता है, उसमें इलेक्ट्रीशियन का जरूरी है, तो हो जाएगा ना? अरे वाह, कांग्रेचुलेसन। वैसे एक बात कहूँ, तुम काम करने के लिए पढ़ाई किए और मैं काम करते हुए पढ़ाई किया। और अभी तक तुम क्या सीखे? यही, अब तक जो मैंने किया सारा बेकार चला गया। करेंगे वही जो मन को भाएगा, वक्त पे समझ जाओ वरना वक्त निकल जाने पे पछताएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं विनय कुमार। अभी सबसे बड़ी समस्या बेरोजगारी है। हम लोगों ने तो बहुत कुछ कर डाला, लेकिन यहीं पे अटका गाड़ी है। बच्चा पैदा लेते ही यह तय कर दिया जा रहा है कि वह क्या बनेगा। उसकी इच्छा, उसके टैलेंट, उसके सपनों को दफन करके जानवरों की तरह उसे एक सिस्टम में धकेल दिया जा रहा है ताकि वह एक मशीन की तरह काम करने लायक बन सके। अक्सर लोगों से यह पूछा जाता है कि तुम जो कर रहे हो वो क्यों कर रहे हो, तो उनका ज़्यादातर यही जवाब होता है कि सब कर रहे हैं इसीलिए कर रहे हैं। नौकरी पाने के लिए कोई 10 साल में 10 बार फेल होता है, उसे उतना टॉर्चर नहीं करते जितना कि कोई नया स्टार्टअप कर रहा है और साल भर में कुछ नहीं कर पाता। अक्सर न्यूज में स्टूडेंट के आत्महत्या की खबर आते रहती है, वो शायद इसलिए कि उसे जीने के लिए दूसरे द्वारा बनाया गया सिस्टम उसे पसंद नहीं है, वो झेल नहीं पाता है और आज़ादी का गलत मतलब निकाल बैठता है। और अब तो सरकारी नौकरी की ऐसी होड़ लग चुकी है कि अक्सर ये सुनने को मिलता है कि अगर सरकारी नौकरी नहीं लगा तो वो आदमी कोई काम का नहीं। लेकिन सरकार को जितने लोगों की ज़रूरत होगी वो उतना ही लेगा। और इसका मतलब ये नहीं है कि जिसका सरकारी नौकरी नहीं है, चाहे जो नौकरी नहीं कर पाया, वो बिल्कुल बेकार है। एक और बात लोगों के दिमाग में भरा हुआ है कि सरकारी नौकरी अधिक दहेज पाने का सबसे आसान रास्ता है। क्या मानसिकता है ये? हमारे बचपन से दिमाग में यही भरा जाता है कि अच्छा से मन लगा के पढ़ो और नौकरी पाओ। और हम जहाँ पढ़ने जाते हैं वो टीचर भी एक जॉब कर रहे होते हैं, एक नौकरी कर रहे होते हैं, और वो भी इसी चीज़ को सबसे ज़्यादा उचित समझते हैं, इसी चीज़ को सबसे ज़्यादा उत्तम मानते हैं। लेकिन अगर 10 लोग अपना स्टार्टअप करके अपने साथ 9 लोगों को जोड़ते हैं तो 100 लोगों की बेरोजगारी तो ऐसे ही ख़त्म हो जाती है। और माफ़ी चाहूँगा जिन्हें बुरा लगा हो, लेकिन एक और बात कहना चाहता हूँ
कि नीम का पत्ता कड़वा तो होता है लेकिन वो सिर्फ कीड़े मारने के काम आता है, शरीर के लिए लाभदायक होता है। और दोस्तों यू डिक्शनरी ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। बहुत ही अच्छा ऐप है और बहुत ही अच्छा ट्रांसलेट करता है। तो आज के लिए इतना ही। तो आशा करता हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिएगा, इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद,